ॐ सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शांति शांति शांति। ओके व्यूअर्स, हरियोग चैनल में आज फिर आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा जम्हाई यॉर्निंग। कई बार हम लोग महसूस करते हैं कि कहीं हम बहुत देर से बैठे हुए हैं, कोई काम कर रहे हैं, एक ही पोस्चर में ज़्यादा देर बैठ गए, कोई काम में इतना मशगूल हो गए, तो उस समय हमको कई बार जम्हाई आती है। जम्हाई आने का मतलब मुंह हमारा अचानक खुलता है और हम मुंह से पूरा ब्रीदिंग लेते हैं और फिर हमारा शरीर रिलैक्स फील करता है। ये क्यों होता है? जब हमारा दिमाग और शरीर दोनों पूरी तरह से थक जाता है, जब उसे रेस्ट की ज़रूरत महसूस होती है, क्योंकि काम करते करते हम इतने मशगूल हो जाते हैं कि हमारा श्वसन क्रिया जो है वो स्लो हो जाता है, हमें पूरा ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से हमारे दिमाग का जो टेम्परेचर है वो थोड़ा बढ़ जाता है। उसको शांत करने के लिए हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत है और हमारा श्वसन कम हो रहा है। इसलिए प्रकृति ने एक विकल्प बनाया कि अपने आप आपका मुंह खुलेगा और आप मुंह के द्वारा श्वास लेंगे। उससे आपका श्वास जो है फेफड़ों में जाएगा, स्ट्रेच होगा और आपका शरीर और दिमाग रिलैक्स फील करेगा। ये एक नेचुरल विकल्प है। कई बार हम लोग क्या करते हैं, जब हम आमतौर में जब जम्हाई आती है, ऐसे मुंह खुलता है, तो हम यदि कहीं बैठे हैं तो वो थोड़ा सा ठीक नहीं लगता है। इसलिए उसका विकल्प है, आप उस समय जब आपको लगे कि हाँ हमें जम्हाई आना है, तो आप उस समय हाथ को ऐसे नाक के ऊपर जस्ट कुछ भी थोड़ा सा वो करें और इसके अंदर आपका जम्हाई आएगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा। कोई आपका अभद्रता इसमें नहीं नजर आएगी, इसमें कोई अभद्रता की बात नहीं है, लेकिन ये नेचुरल कॉल है, इसको आप दबाइए मत। मैं हमेशा बताता हूँ कि किसी भी नेचुरल कॉल को दबाना नहीं है। नेचुरल कॉल को यदि दबाएंगे, नेचर के विरुद्ध आप काम करेंगे तो उसका दुष्परिणाम होगा। जब कभी आप एक ही पोस्चर में ज़्यादा देर तक बैठ के काम करते हैं, ज़्यादा दिमागी काम करते हैं, शरीर और दिमाग थक जाता है, रेस्ट करने की ज़रूरत महसूस करता है, उस समय हमें ये जम्हाई आती है। यदि हम मीटिंग में, कॉन्फ्रेंस में ज़्यादा देर से बैठे हैं, थकान जैसी महसूस हो रही है, जम्हाई आ रही है, उस समय आप धीरे से उठें, बाहर जाएं, मुंह धोएं, कुल्ला करें, पूरे चेहरे को धोएं, थोड़ा पानी पिएं और हाथ पाँव को थोड़ा स्ट्रेच करें, थोड़ा लंबा ब्रीदिंग 2-4 करें। आप तरोताज़ा फील करेंगे, फिर आप आकर के बैठ जाएं और मीटिंग अटेंड करें। तो इस तरह से विकल्प है, लेकिन इसको दबाएं नहीं। तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी मैं दूसरे वीडियो में आपके साथ फिर मिलूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। धन्यवाद।